गुड मॉर्निंग बेटा, नाउ इज द टाइम टू रिवाइज द प्रोसेस ऑफ रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए. आई हैव शेयर्ड देम सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ऑन योर स्क्रीन. प्लीज रीड देम सो दैट आई कैन स्टार्ट द एक्सप्लेनेशन. This technique, as we know, plays a very important role in heredity and variation. When you read, try and differentiate the difference between replication, translation, transcription. Read quickly. We need to understand the difference, replication, transcription, translation, and then the entire process of transcription and replication in steps. So, quickly read it. Another 2-3 minutes, we'll discuss.
Nobody has come. Are you up? Good morning, ma'am. What to do? Wait if Abhirup comes. Let's hope by 8 o'clock or something. That is what it is. Never mind. Since you have joined, let us do what you have come. And if you have come, we can do better. Very quickly on the screen, I've taken up the process of replication today. You wanted to do it. First, enzymes involved in replication, and then the entire process of replication. We'll be able to finish it in one class easily. So just 2 minutes, read what is there on the screen. By that time only we'll wait and then we'll start. Okay, ma'am. If you'll understand the role of enzymes, it would be very easy to remember the process of replication better. And generally, if you must have seen the previous year's papers, we have a separate question on enzymes involved in this process. So that is why I took it along with it. Yes, please. I think most of them are studying late night. That is why they are not able to get up in the morning. I'm in other classes also, very less strength. I think most of them preparing for exams maybe. Syllabus is over in all subjects, no? Yes, ma'am. That is the reason, I think, most probably. But then, you know, okay, I understand now they've got their exams, so it's something genuine. Because at home, festival time, after today, I know, nobody's going to study. Tomorrow, I think we have Dhanteras. So if tomorrow ma'am, is a... What about Diwali holidays? Beta, tomorrow is the last working day. 13th to 16th, we have Diwali holidays. Tomorrow is 12th, na? Yes, ma'am. Tomorrow is Gagandeep sir's birthday also. Just now it came to my mind when it is 12th. So, your children's day is going to go like this only this time. Yes, ma'am. That is what I was discussing with teachers. We'll be able to do nothing for your people this time. I just pray farewell is done. Rest everything is okay. Yes, ma'am. This is our last year. See, that's a lifetime memory. Right from class one, when a student joins and you grow up, the final year, once you come to class ninth, you start waiting for this time to come. So I really wish you people have a proper farewell. Ma'am, exams offline hi honge.
हाँ बेटा, सर तो यही कह रहे हैं कि सबसे बात हो गई है, स्टूडेंट्स आर रेडी टू कम, सो सीटिंग अरेंजमेंट भी आए यस्टरडे, आई हैव डन द सीटिंग अरेंजमेंट, इन्विजिलेशन ड्यूटी सब कर दिया है, कोटेशन खुद ही करना होगा ना। हाँ बेटा, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही आ रही है, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स कॉल्ड मी फॉर दिस रीजन, ओनली पेरेंट्स आल्सो कॉल्ड मी कि मैम बेटा, the problem is that it's 3 hours only exam. So by the time the parent was saying we'll reach home, क्योंकि school थोड़ा दूर भी है, so by the time we'll reach home हमें फिर आना पड़ेगा, तो हमें छुट्टी लेनी पड़ेगी. It's like 6 days or 5 days. या तो हम वही wait करते रहे. और मैम मेरे तो there is no one who can pick and drop me. नहीं, मेरी सिर्फ आंटी हैं, मौसी. मुझे लग रहा है उनको जब तक मैम इन इट इज पीलीभीत बाईपास रोड, देयर इज अ कॉलोनी खुशबू कॉलोनी. अच्छा, तो यू स्टे वेरी क्लोज टू माय हाउस, दैट मींस मैम सेकंड प्रॉब्लम इज के जो जिस मतलब जिसमें मैं रहती हूँ दैट इज फायर के निकले, वो खुशबू के भी अंदर है, तो मेन रोड इज थोड़ा दूर. हाँ, आई हैव बीन टू फाइव एनक्लेव एक्स. आपका जो प्रीवियस बैच था उसमें मेरा एक स्टूडेंट था, हो यूज्ड टू स्टे देयर एट फाइव एनक्लेव, सो उसके घर में एक बार गई थी. मैम फैज भैया लिव्स हियर, आई नो फैज के घर पे. यस, फैज ओनली ईद पे ना, ईद स्पेशली. हाँ, सो आई नो दैट प्लेस, आई हैव बीन देयर. फैज ओनली. सर से बात करी आपने? नहीं मैम, कुछ तो करना ही पड़ेगा, एग्जाम्स देने हैं तो. बट कैसे मैनेज करोगे? ओलाज आर नॉट एट ऑल सेफ व्हेन इट कम्स टू कोविड. स्कूल वैन भी नहीं आएगी, मतलब प्राइवेट वैन है पर तब भी एक बच्चे के लिए नहीं आएगी ना. आप एक काम करो ना, महानगर के कुछ बच्चों से और पीलीभीत रोड पे कुछ और अगर बच्चों को कोऑर्डिनेट करके देखो, मैं दिलीप से बात कर लूंगी. यू कैन पे हिम ऑन डेली बेसिस अगर आप लोग 5-6-7 बच्चे हो जाते हो तो. आई नो माई वैन ड्राइवर, जो स्कूल का वैन ड्राइवर है उसको डेली बेसिस पे लाइक एक दिन का कितना लेके बात कर लेंगे, एंड आप 5-6 बच्चे पूल कर लेना. 5-6 days की तो बात है. 5-6 बच्चे हो जाए तो आ जाएगी वैन. हाँ वही तो, 5-6 बच्चे हो जाएंगे ना तो उसे 5 days के हिसाब से पे कर देना, पर डे के हिसाब से. मुझे लगा कि सब पेरेंट्स छोड़ देंगे इसलिए किसी को ऐसी और प्रॉब्लम नहीं होगी. हाँ, पेरेंट्स को कन्वीनियंट रहेगा. अब आपको ये देखना पड़ेगा कि इधर से कौन से बच्चे हैं. पीलीभीत रोड हो गया एंड महानगर भी हो जाएगा, उधर से भी सैटेलाइट ले सकते हो. बट ये बहुत मुश्किल है कोऑर्डिनेट कर पाना ना, सबसे बात करना, एंड देन पेरेंट्स. अभी तो बेटा कोई कुछ कह ही नहीं रहा है, प्रॉब्लम ये भी आ रही है ना. आपने बात करी, 2 पेरेंट्स ने और फोन किया था मुझे, बस उसके अलावा कोई कुछ कह ही नहीं रहा है. आइदर दे आर प्रिपेयर्ड टू लीव और दे आर प्लानिंग कि जो होएगा देखी जाएगी. दे आर नॉट सेंडिंग, पता नहीं व्हाट इज गोइंग ऑन इन देयर माइंड्स. देयर इज नोबडी इज अप्रोचिंग फॉर ट्रांसपोर्ट. इनफैक्ट दिलीप टोल्ड मी आल्सो कि अगर पेरेंट्स बोले तो बताइएगा, मैं वैन लगा दूंगा उस रूट पे उस टाइम के लिए. हाँ मैम, अगर ऐसा हो जाए तो और अच्छी बात है. बच्चे देख लो बेटा, अगर आसपास के कोई ऐसे बच्चे हैं जो इंटरेस्टेड है. मेरे आसपास तो शीरिन रहती है, पर मुझे लग रहा है कि उसका सेकंड शिफ्ट में होगा उसका एसएल. देखो मैं सिटिंग अरेंजमेंट कर रही हूँ, आप लोग भूलोगे तो मैं आपका शिफ्ट सेम कर दूंगी, कोई इश्यूज नहीं है. नहीं मैम, फर्स्ट वाला ही रहना सही है. आपका वैसे लग नहीं, आपका तो फर्स्ट शिफ्ट में रहेगा. नहीं मतलब अगर आप बोलोगे तो शीरिन को कर दूंगी फर्स्ट शिफ्ट में. अगर नहीं मैम, मुझे नहीं लगता कि वो मेरे साथ जाएगी, वो कहेगी कि मैं यहाँ पे चली जाऊंगी, वो इसलिए. स्कूटी चला लेती है? अच्छा, अगर वो स्कूटी चला लेती है. यस मैम, मैम वो तो बहुत घूमती रहती है. तो
उसके साथ आपका कोऑर्डिनेशन नहीं बैठेगा ना, आप लोगों का नेचर ही मैच नहीं करता. अदरवाइज आपकी शिफ्ट चेंज कर सकती हूँ मैं, अगर शिरीन से आपका कोऑर्डिनेशन हो जाए तो. नहीं मैम, और मैम उसके साथ आना भी सेफ नहीं होगा ना, मतलब कौन सा उसके पास ड्राइविंग लाइसेंस है. वैसे तो बेटा उस रोड पे तो टू व्हीलर, आई वुड ऑलवेज से कि नो, कभी भी नहीं. एक तो मेन हाईवे, फिर ऊपर से अंदर वो वाली रोड, आए तो ऑलवेज और मैम वो अच्छे से चलाती भी नहीं है, वो बहुत तेज चलाती है, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन है, कुछ भी नहीं. बहुत अनसेफ है वैसे उस रोड पे. शिरीन एग्जाम भी देंगी? मुझे तो ये भी नहीं लग रहा विद हर एटीट्यूड टुवर्ड्स क्लासेस, मुझे तो लग भी नहीं रहा कि शिरीन आएंगी भी एंड एग्जाम देने, जो मुझे लग रहा है इनका एटीट्यूड. मैम अगर इधर पीलीभीत बाईपास रोड का कोई और बच्चा आपसे कहे तो आप मुझे बता दिएगा, फिर अगर दो तीन बच्चे हो जाएं तो उनसे दिलीप सर से बात कर सकते हैं. क्लासेस में बात करती हूँ, आज मेरी क्लास है 12th साइंस में, हो सकता है और भी बच्चे होंगे जो परेशान हो रहे होंगे इस बात को लेकर के ना, है ना. एक दो पेरेंट्स ने भी अप्रोच किया था, एक्चुअली 10th एंड 12th का ऑल्टरनेट डेज है, 10th के पेरेंट्स ने फोन किया था मुझे. लेकिन जिस दिन 12th का एग्जाम है उस दिन 10th का नहीं है, जिस दिन 10th का ऑल्टरनेट डेज पे आप लोग के एग्जाम है, ये प्रॉब्लम आ रही है, दिक्कत ये भी आ रही है. टाइमिंग्स ऐसे ना, सुबह ऐसे होगा लाइक 8-9 बजे से. बेटा यहाँ तो सब कह रहे हैं कि फर्स्ट शिफ्ट 8:30 to 11:30 रखो और दूसरी 9:30 to 12:30, यही सोच रहे हैं हम लोग. 8:30 to 11:30 फर्स्ट शिफ्ट एंड 9:30 to 12 सेकेंड शिफ्ट. का मतलब ये नहीं है कि व्हेन द फर्स्ट शिफ्ट गेट्स ओवर तब सेकेंड शिफ्ट आएगी बेटा, सिर्फ 1 आवर का डिफरेंस दे रहे हैं हम लोग. जैसे सिर्फ इसलिए दे रहे हैं कि क्राउड ना हो जब आप लोग आए तो, डिस्पर्सल के टाइम पे एंड जब आपका अराइवल टाइम है उस टाइम पे क्राउड नहीं होना चाहिए. सो वी आर प्लानिंग 8:30 to 11:30, और अगर विंटर्स ज्यादा फॉगी वॉगी का कुछ हो गया तो 9 to 12 करेंगे और 9:30 to 12:30. बट इट इज बेटर, गुड मॉर्निंग, इट इज बेटर कि हम लोग 8:30 to 11:30 कर दें फर्स्ट शिफ्ट, तो घर जाके आप लोग टाइम से रेस्ट करके यू कैन प्रिपेयर फॉर द नेक्स्ट एग्जाम ऑल्सो. Abiru, how will you come? Mama will drop you. Yes, ma'am. You to stay at Green Park, no? No, ma'am. Civil Lines. Arey, you stay at Civil Lines. Mujhe laga Abiru stays at Green Park. No, ma'am. Oh, Ariba is facing a problem, no? Transport issues. How will she come for exams? 3 hours. Mein. That is what we were discussing. इट इज लाइक बेटा दो शिफ्ट होंगे. हाँ दो शिफ्ट होंगी सो दैट भीड़ नहीं हो एक टाइम पे, ऐसे ही होगा. आधे बच्चे साइंस के और आधे बच्चे कॉमर्स के फर्स्ट शिफ्ट में बुलाए जाएंगे, बिकॉज हम लोगों ने सीटिंग अरेंजमेंट ऐसा करा है कि 1 student of science and 1 student of commerce, मतलब ऑल्टरनेट जो बिठाएंगे. सो सेकेंड शिफ्ट में आधे बच्चे कॉमर्स के आधे बच्चे साइंस के. शिफ्ट का मतलब ये नहीं है कि फर्स्ट एग्जाम ओवर होगा तब सेकंड स्टार्ट होगा. आई वाज जस्ट टेलिंग अरीबा 8:30 to 11:30 एंड फिर दूसरा 9:30 to 12:30. एक एक घंटे का गैप देंगे ताकि अराइवल एंड डिपार्चर पे भीड़ नहीं हो, वो कोविड इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने के लिए ना. ओके मैम, दैट इज व्हाट. तो आप लोग का तो फर्स्ट शिफ्ट ही आएगा, योर्स एंड अरीबाज. यस मैम. 8:30 to 11:30 इज ओके और 9 to 12 इज ओके? बताओ बच्चा पार्टी, अभी टाइम फाइनल नहीं करा है. आई वाज जस्ट वेटिंग फॉर द वेदर कंडीशंस कि कैसी रहती हैं आफ्टर दिवाली. हाँ मैम. ना फर्स्ट एग्जाम कब है? 20th को. यस मैम. अभी वी स्टिल हैव 10 डेज ना. कभी कभी जब वेदर चेंज होता है बेटा एकदम से वो कर देता है, फॉग आना स्टार्ट हो जाता है तो आ ही जाता है. आज 11th November है अभी एंड 20th November मीन्स वी स्टिल हैव 10 डेज. सो दिवाली हॉलीडेज तक 16 तक दिवाली हॉलीडेज है. तो आई वॉज फीलिंग की जरा देखते हैं, वेट एंड वॉच करते हैं, क्योंकि अगर 8:30 ज्यादा अर्ली लगा तो 9 कर देंगे, क्योंकि कुछ लोग मुझे लग रहा है ना मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स टू व्हीलर्स पे आएंगे, स्कूटीज एंड बाइक्स पे. तो अगर फॉग है तो इट इज बेटर कि हम थोड़ा लेट रखें. आप लोग तो नहीं आओगे बट मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स आई नो वो लोग ऐसे ही आएंगे स्कूटीज एंड बाइक्स पे.
पेरेंट्स कैन नॉट अफोर्ड कि वो छोड़ के जाएं, फिर वो जब तक घर पहुंचेंगे दे हैव टू कम अगेन ना. चलो अभी रूप हैज कम, नाउ वी कैन स्टार्ट. आई विल वेरी क्विकली एक्सप्लेन द एंटायर एंजाइम्स वाला पार्ट. अभी रूप, यू आर वेरी लेट टुडे. सॉरी मैम, हाफ एन आवर लेट. मैम 7:30 से 7:45 पे होती है क्लास. तो मैम मैं 8:05 पे आ गया हूं. ओके, I'll be revising the process of DNA replication with you very quickly. First, I'll revise the enzymes involved in DNA replication and then the process of DNA replication. आज आराम से हो जाएगा, ये तो बहुत बड़ा वो नहीं है. We have two types of DNA replication: autocatalysis and heterocatalysis. बेटा जब DNA से replication DNA में ही होता है, DNA से DNA ही बनता है, then this process is known as autocatalysis. And अगर DNA से RNA बन जाता है, then this is known as heterocatalysis. Normal language in your books, you must have studied DNA to DNA को हम बोल देते हैं replication. But if it is DNA to RNA, it is known as translation. Got the difference between replication and translation? Replicate means same copy बना लेना. So DNA to DNA is which process? Replication. And DNA to RNA is? Translation. Today I have taken up replication with you people. Tomorrow I'll take up translation. Replication means I'll be making DNA from DNA or RNA from DNA? DNA from DNA. Chali, fatafat replication. For this process, many enzymes are required. Beta, we know that DNA is a helical molecule, isn't it? So the first thing that you need to do is you need to separate this helix. Isko break karna zaruri hai. And for this, the first enzyme, which I put in a big circle, this is helicase. Okay? Which is the first enzyme involved in DNA replication? Helicase. Now, both these strands are held by hydrogen bonds, actually. So, what is helicase doing? It is breaking the hydrogen bonds. Bahut easy hai yaad karna, H for helicase, H for hydrogen bonds. This helicase is going to unwind this coil, helical structure. Helix bolte na isko. फॉर एग्जाम्पल आप रोप ले लो, दो रोप्स लेके उसको हम ऐसे कर दें तो ये वाला स्ट्रक्चर आ जाता है. सो इसको खोल के दोनों रोप्स को अलग कर दें. सो दिस इज द वर्क व्हिच हेलिकेज इज डूइंग. एंड हाउ कम इट इज पॉसिबल? बिकॉज इट इज ब्रेकिंग व्हिच बॉन्ड्स व्हिच आर अनकॉइलिंग द हेलिक्स? हाइड्रोजन. सो दिस इज द फर्स्ट एंजाइम, प्लीज रिमेम्बर द नेम, इट इज हेलिकेज. सेकेंड इज टोपो आइसोमरेज. द सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट एंजाइम इज टोपो आइसोमरेज. बेटा अलग तो ये हो जाते हैं लेकिन कुछ टेंशन फोर्स रहता है इन दोनों के अंदर आफ्टर सेपरेशन. ऐसे थे पहले, हेलिकेज से सेपरेट होके ऐसे हो गए, बट देयर इज सम टेंशन अट्रैक्शन फोर्स स्टिल बिटवीन दीज टू स्ट्रैंड्स. तो अगर हम इनको ऐसे ही फ्री छोड़ देंगे तो ये फिर क्लोज आके फिर हेलिक्स बना लेंगे. सो वी हैव टू प्रिवेंट देम फ्रॉम वाइंडिंग अगेन. टू रिमूव दिस टेंशन अट्रैक्शन फोर्स विच इज देयर, वी यूज दिस एंजाइम. व्हाट इज द नेम ऑफ द एंजाइम? टोपो आइसोमरेज. Basically, this will cut the strand, rotate it, and then reseal it. कैसे ये tension relieve करता है? Supposing एक rope है बेटा, आपने rope में बहुत सारे coil कर दिए, उसमें tension आ गई, some force has come into it. अब वो force remove करने का एक ही तरीका है, क्या करो आप उसको उल्टा rotate कर करके खोलते हैं जब गांठ पड़ जाती है. That is what we are doing. So this will cut the strand, this will rotate it, and this will reseal. Basically, इसका function है removes the tension from the separated strands. Otherwise, these strands will again come closer and form this helical structure. So, got the function of topoisomerase? Helicase ne hydrogen bonds break karke isko aisa kar diya, alag alag kar diya. Topoisomerase, inko cut karke rotate kar dega ek bar, so that attraction force ya tension release ho jaye and they do not form a helix again. Third is the single strand stabilizing enzyme. Single strand stabilizing enzyme. This will make it more stable. This will make the two strands, single strands, more stable. Fourth enzyme beta aapka ligase hai. Ligase aapko pata hai kya karega? Joining ka kaam karta hai hamesha. What is the main function of ligase? Joining. Most important enzyme I'm moving on to, DNA polymerase. DNA polymerase 1. This helps in the removal of primer and filling the gaps. अभी आप देखोगे लास्ट में जब हमारा डीएनए का डुप्लीकेट स्टैंड बन जाएगा तो प्राइमर की जरूरत खत्म हो जाती है. सो प्राइमर को हमें रिमूव करना है. अब प्राइमर को रिमूव करने का काम ये करेगा डीएनए पॉलीमरेज 1. एंड जहां से प्राइमर जाएगा वहां पे गैप आ जाएगा.
तो उस गैप को फिलिंग का भी काम यही करेगा डीएनए पॉलीमरेज. यानी इसका काम हमें लास्ट स्टेप में चाहिए होगा. डीएनए पॉलीमरेज विल बी नीडेड एट दी लास्ट स्टेप ऑफ रेप्लिकेशन. जब हमारा पूरा डुप्लीकेट स्ट्रैंड बन जाएगा तो हमें किसको रिमूव कर देना है, अब हमें इसकी जरूरत नहीं है प्राइमर की. सो हमें प्राइमर रिमूव करना है एंड जहां से प्राइमर रिमूव होगा वहां पे गैप बन जाएगा. सो दिस गैप फिलिंग एंड रिमूवल ऑफ प्राइमर व्हिच एंजाइम इज गोइंग टू डू? डीएनए पॉलीमरेज. पॉलीमरेज ठीक है. अब आपका एक और एंजाइम है प्राइमेज. दिस हेल्प्स इन प्राइमर सिंथेसिस. प्राइमेज नाम से ही पता चल जाता है. दिस हेल्प्स इन सिंथेसाइजिंग योर प्राइमेज. DNA dependent RNA polymerase. This is the most important enzyme. What is the name? DNA dependent RNA polymerase. Basically देखो बेटा primase है ये जो enzyme है primase. इसको क्या बोलते हैं? This is basically a DNA dependent RNA polymerase. है तो ये RNA, but it depends on what? It depends upon DNA. DNA polymerase 3. अभी एक पढ़ा था वो था DNA polymerase 1. Don't get confused between them. DNA polymerase 1 was removing of primer and filling the gap. Now come to DNA polymerase 3. Okay? DNA polymerase 3 actually helps in the synthesis of DNA. Ye sabse important hai. But ab baaki sab to helping enzymes the. Jo bhi abhi tak humne padhe, they were helping enzymes. Sabse main important enzyme jo mainly involved hoga is process mein, that is which one? DNA polymerase 3. DNA polymerase 3 has 3 subunits. First is your alpha subunit. This is the catalytic unit. Matlab, this will help in the formation of bonds. What is the first subunit of DNA polymerase 3? Alpha. Alpha subunit. Iska main function hai, it helps in the formation of bonds. Agli hai aapki epsilon subunit. This helps in proofreading. Proofreading matlab, jab nucleotides add ho rahe honge, ek another strand ban raha hai aapka, to ye proofread karta rahega. मतलब अगर कोई रॉन्ग न्यूक्लियोटाइड आ गया है, ऐड हो गया है, तो उसको रिप्लेस करेगा, उसको हटाएगा और उसकी जगह रिप्लेसमेंट कराएगा. सो प्रूफ रीडिंग का काम हो इज गोइंग टू डू व्हिच यूनिट? एप्सिलॉन सब यूनिट. एंड द थर्ड इज योर बीटा 2 यूनिट और बीटा यूनिट. दिस विल हेल्प एज अ स्लाइडिंग सब यूनिट सो दैट डीएनए पॉलीमरेज कैन होल्ड ऑन टू द टू स्ट्रैंड्स. आपको पता है कि डीएनए पॉलीमरेज आगे बढ़ता रहता है तो रेप्लिकेशन प्रोसेस आगे चलता है. यानी कि डीएनए पॉलीमरेज को स्लाइड करना है. किसके ऊपर स्लाइडिंग करनी है? स्ट्रैंड्स के ऊपर. तो ये स्लाइडिंग करने के लिए गिर ना जाए, हट ना जाए, इसको होल्ड करके रखना, इस तरह से होल्ड करके रखना कि ये आगे बढ़ता जाए दोनों स्ट्रैंड्स में एंड रेप्लिकेशन प्रोसेस चलता रहे. ये किसका काम है बेटा? दिस इज द वर्क ऑफ द बीटा 2 यूनिट. सो वेरी क्विकली दिस वॉज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एंजाइम डीएनए पॉलीमरेज 3. इट हैड हाउ मेनी यूनिट्स? 3. Units. Alpha subunit is the catalytic unit. That means it is going to help in the formation of bonds. Epsilon unit ka main function kya tha? Proof reading. Agar koi galat nucleotide hai, to usko immediately read karke remove karwayega. And beta 2 unit helps in sliding the subunits so that DNA polymerase can hold on to the two strands. When DNA polymerase is going to move, to dono strands pe hold on rahe, tika rahe, wahan se hat na jaye, gir na jaye, remove na ho jaye. This process, this holding process, is to be done by the beta 2 unit. The most important thing is, hum log DNA polymerase ko dimer kyun kehte hain? One mark question. Why is DNA polymerase called as a dimer? Tell me the answer. Anybody? Ma'am, polymerase 1 bhi hota hai, polymerase 3 bhi. Nahi. Dekho beta, ये डीएनए पॉलीमरेज आई टोल्ड यू. अब आप अगर कल प्रोसेस आगे देखोगे, एंटायर प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन, तो समझ में आएगा आपको कि ये जो पॉलीमरेज एंजाइम है ये आगे आगे मूव करता है स्ट्रैंड पे एंड ये दोनों स्ट्रैंड्स पे साइमल्टेनियसली रिप्लिकेशन प्रोसेस को कैरी आउट करता है डीएनए पॉलीमरेज. ओके, दैट इज व्हाई इट इज नोन एज अ डाइमर. द डीएनए पॉलीमरेज कैन एक्ट ऑन बोथ द स्ट्रैंड साइमल्टेनियसली. मतलब it can replicate both the strands of DNA simultaneously at the same time. That is why it is known as a dimer. Okay? Dono strands simultaneously replicate kar sakta hai. That is why DNA polymerase is also known as what? Tell me quickly. Dimer. Dimer. Ek aur enzyme hai hamara, phosphorylase. Phosphorylase beta, this helps in adding phosphate. एक्चुअली जब न्यूक्लियोटाइड्स आते हैं, अभी जब मैं प्रोसेस समझाऊंगी तो आप समझ जाओगे, तो वो मोनो फॉस्फेट फॉर्म में आते हैं. दे हैव टू बी फर्स्ट कन्वर्टेड इनटू ट्राई फॉस्फेट्स.
So that conversion of monophosphates to triphosphate will be done with the help of this enzyme. What is the name of this enzyme? Phosphorylase. Tell me the name of the enzyme. Phosphorylase. This helps in proofreading. अभी मैंने एक और सब यूनिट बताई थी जो प्रूफ रीडिंग करती है, बताइए. न्यूक्लियोस. मैम एप्सिलॉन. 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 सो अगर दो पूछे जाए तो एक तो ये हो गया आपका न्यूक्लियस, दूसरा एप्सिलॉन यूनिट ऑफ विच एंजाइम? डीएनए पॉलीमरेज. डीएनए पॉलीमरेज 3. यू दिस इज अ सब यूनिट नॉट द एंजाइम. सो जब आप बताओगे कि विच आर द टू यूनिट्स और टू एंजाइम्स इन्वॉल्वड इन प्रूफ रीडिंग, then the epsilon subunit of DNA polymerase 3 and the third one, second one is your nucleus. अगर एंजाइम समझ में आ गए हैं तो प्रोसेस बहुत जल्दी और बहुत इजीली समझ में आ जाएगा, कोई बहुत मुश्किल प्रोसेस नहीं है. तो हमने एंजाइम्स तो कर लिए, ये सारे इंपॉर्टेंट एंजाइम्स हैं हमारे. एक सिर्फ एक मिनट का टाइम दे रही हूँ, फटाफट एंजाइम्स को देख लीजिए. फर्स्ट एंजाइम कौन सा था, मैं जल्दी से रिवाइज कराती हूँ फिर रीड कर लीजिए. हेलिकेज, हेलिक्स को खोल देगा. टोपो आइसोमरेज, T for topo, T for tension. ये tension को release करेगा. Single strand, अब ये दोनों अलग हो गए तो इसको stable करने के लिए single strand stabilizing enzyme. अब इनको join भी करना होगा भाई बाद में जो nucleotides आएंगे, तो ligase. DNA polymerase 1, किसको remove करेगा बेटा? Primer. And जो gap है, उसकी filling करेगा. Primase जो है, ये primer synthesis में help करेगा. Most important enzyme I told you was DNA polymerase 3. It has how many subunits? Three. Alpha subunit is helps in the formation of bonds. Yes, epsilon आपने पढ़ी लिया था, proofreading का काम करेगा. Beta 2 unit sliding में help करेगा, so that both the strands can replicate. Then we did this one marker question. The DNA polymerase is also known as a dimer because it can act on both the strands simultaneously. It can replicate both the strands of DNA simultaneously. Phosphorylase क्या add करेगा बेटा? Phosphate. फॉस्फेट, क्योंकि जब न्यूक्लियोटाइड्स हमारे पास आएंगे तो वो इनएक्टिव फॉर्म में होंगे, यानी मोनोफॉस्फेट फॉर्म्स में होंगे. सो मोनोफॉस्फेट्स को किस फॉर्म में कन्वर्ट करना है न्यूक्लियोटाइड्स के लिए? ट्राइफॉस्फेट में. सो दैट वर्क विल बी डन बाय दिस एंजाइम. व्हाट इज द नेम ऑफ दिस एंजाइम? फॉस्फोराइलेज. एंड देन वी हैड द लास्ट एंजाइम न्यूक्लियस, दिस ऑल्सो हेल्प्स इन प्रूफ रीडिंग. चलिए मैं आपको फर्स्ट स्टेप समझा दे रही हूँ एक मिनट में जल्दी से. DNA replication, the first step is activation of nucleotides. अभी जो मैंने आपको function बताया था इस enzyme का, बेटा अगर enzyme समझ में आ गए तो process बहुत easily हो जाएगा. ये वाला enzyme याद है? क्या नाम था इसका? Phosphorylase. Yes. So this is the first step is activation of nucleotides. बेटा you know the DNA nucleotides are of four types. ATCG, ये तो पता ही है. DNA nucleotides कौन से हैं? ATCG. तो इनएक्टिव फॉर्म में ये सारे मोनोफॉस्फेट के फॉर्म में होते हैं. दे आर ऑल इनएक्टिव न्यूक्लियोटाइड्स. एडेनाइन मोनोफॉस्फेट, थायमाइन मोनोफॉस्फेट, साइटोसिन मोनोफॉस्फेट एंड ग्यूनाइन मोनोफॉस्फेट. देखो बेटा चार न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं, ये आप पहले ही पढ़ चुके हो. ATCG, इनका जो इनएक्टिव फॉर्म होता है वो मोनोफॉस्फेट फॉर्म होता है. ये कहाँ पे मिलेंगे आपको? प्रोकैरियोट्स में तो ये साइटोप्लाज्म में मिल जाएंगे एंड यूकैरियोट्स में न्यूक्लियोप्लाज्म में पड़े रहते हैं. बट ये किस फॉर्म में होते हैं? They're inactive. So इनको पहले क्या करना पड़ेगा? एक्टिव करना पड़ेगा, एक्टिवेट करना पड़ेगा. That is why what is the name of the first step? Activation of nucleotides. Obviously, I told you कौन सा एंजाइम रोल प्ले करेगा, which enzyme? Phosphorylase. It will convert all the monophosphates to triphosphates. AMP to ATP, TMP to TTP, CMP to CTP, GMP to GTP. अब ये हो गए हमारे एक्टिवेटेड न्यूक्लियोटाइड्स, ठीक है. अभी इनएक्टिव न्यूक्लियोटाइड्स जो कि मोनोफॉस्फेट्स थे, दे आर कन्वर्टेड इनटू एक्टिवेटेड न्यूक्लियोटाइड्स विद द हेल्प ऑफ व्हिच एंजाइम? फॉस्फोराइलेज. सो आई एम गिविंग यू 1 मिनट वेरी क्विकली टू रिवाइज द फर्स्ट स्टेप, एक्टिवेशन ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स. आज आराम से हो जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी. द एंटायर टॉपिक वेरी क्विकली, जस्ट द फर्स्ट स्टेप. Done, beta? Yes, ma'am. Ariba Saransh? Yes, ma'am.
Yes, ma'am, done. Where is Saransh? I was waiting for him. Yes, ma'am. अच्छा. Yes. आप बोले नहीं ना, when I asked, done बेटा. मुझे लगा पता. Yeah, yeah, please, please. चलिए बेटा, first step is activation of nucleotides. Second step is opening of the DNA helix. अब जल्दी से बताओ, enzymes पढ़ चुके हो. Which enzyme is going to play a role? Phosphorylase. Helicase. Second step में बेटा, second step में opening of helix में. Helicase. Now we come to the second step, that is opening of your DNA helix. अभी कैसे होगा? ऐसा नहीं है कि कहीं से भी ओपन कर जाएगा आपका हेलिक्स. सबसे पहले रिकॉग्निशन ऑफ द साइट ऑफ ओरिजिन वेयर इट विल रेप्लिकेट. ओके, सबसे पहले क्या करना है, हमें वो साइट को पहचानना है जहां से रेप्लिकेशन प्रोसेस स्टार्ट होता है. व्हाट इज दैट साइट नोन एज? ओरी साइट. सो ओरी साइट इज द साइट फ्रॉम वेयर व्हाट इज गोइंग टू स्टार्ट रेप्लिकेशन. Replication is going to start. बेटा, opening of the DNA helix ना आगे sub steps में divided है. सबसे पहले ये एकदम से helix नहीं खुल जाएगा. Steps में लेके चल रहे हैं. First step आपने देखा होगा A लिखा है यहाँ पे. A is recognition of the site of origin, जैसे हम क्या बोलते हैं? Oocyte. In prokaryotes we just have one oocyte, but in eukaryotes they can be more also. First step हो गया. First step में हमने क्या पहचान लिया? Oocyte को identify कर लिया. अब second step में आपका वो जो important enzyme था जो इस process में involved होता है, अभी आपने नाम बताया था, क्या नाम था? Helicase will bind to the oocyte and then it will open the helix. We already know कि helicase is going to do this function. लेकिन कैसे? एकदम से नहीं. First किसको identify करेगा? वो oocyte को. And then helicase will go and bind to the oocyte and then it will open the helix. Got the second step? अब third देखो. Topoisomerase, इस enzyme के बारे में भी हमने पढ़ा था. T for topo, T for tension. I told you ना. So ये क्या करेगा? This is going to relieve the tension. And उसके बाद दूसरा जो enzyme था, single strand stabilizing enzyme, वो इसको क्या कर देगा? Stable कर देगा जो single strands में. Isn't it very simple? सबसे पहले हमने site को identify कर लिया. कौन सी site को? Oocyte. उसमें कौन bind कर गया? कौन सा enzyme? Helicase. And now आपके helix जो है वो open हो गए, single strands में आ गए. But in me still tension hai. When I discuss enzymes, I told you tension still persists. So tension kaun remove karega? Topoisomerase. And uske baad unko aur stable karne ke liye, we had mentioned about that enzyme which is known as single strand stabilizing enzyme. Beta, do tarah ke DNA ho sakte hain, ya to linear ya circular. Agar DNA linear hoga to ye upar se khulega aise yahan se. Is open up part ko hum kehte hain replication fork, because ye kuch kuch fork ki tarah lagta hai. So if your DNA is linear, it will open up from the top and it will look like which fork? A replication fork. But if it is a circular DNA matlab ye aapas mein coiled hai dono strands beta. To wo jahan se separate hoenge, yahan se jaise separate hua ye point, to isko hum bolte hain replication bubble. What is this called as? Replication bubble. The process is actually yahan se ye separate hoenge. Isme to kuch dikkat hi nahi thi. अगर लीनियर डीएनए है तो यहाँ से ओपन हो जाएगा. ओपन हो जाएगा तो ये जो शेप आएगी, ये रेप्लिकेशन फोक बोल देते हैं. एंड अगर सर्कुलर डीएनए है तो आपका क्या बनेगा? रेप्लिकेशन बबल बनेगा. अब सेपरेट होने के बाद हमारे पास दो स्ट्रैंड्स आ गए, एंटी पैरेलल पोलैरिटी वाले, 3'5', एंड दिस इज गोइंग टू बी 5'3'. दो स्टेप्स हो चुके रेप्लिकेशन प्रोसेस में. फर्स्ट स्टेप क्या था? एक्टिवेशन ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स. जिसमें कि मोनोफॉस्फेट किसमें कन्वर्ट हो गए थे? ट्राइफॉस्फेट. तो एक रफ माइंड मैप बना लो. फर्स्ट स्टेप में ये हुआ, सेकंड स्टेप क्या था? सेकंड हेडिंग क्या थी? सेकंड में क्या होना है? ओपनिंग ऑफ डीएनए हेलिक्स. ओपनिंग ऑफ डीएनए हेलिक्स, बट दिस वी डिड इन स्टेप्स. ओके, तीन लोग हैं, तीन स्टेप्स हैं, एक एक स्टेप बताते जाओ मुझे. सबसे पहले ओपनिंग ऑफ डीएनए हेलिक्स में क्या होता है? एनीवन कैन स्टार्ट. मैम, रिकॉग्निशन ऑफ ओरिजिन साइट. ओके, वन शी हैज स्पोकन बेटा, ऑटोमेटिकली बोलते चाहिए. लेट्स सेव टाइम. मैम, ओरिजिन साइट के बाद बताना है.
मैम फिर हेलिकेस आएगा, हेलिकेस ओरी साइड पे बाइंड करेगा और फिर रिमूव करेगा, मतलब हटाएगा सेपरेट. आगे आगे आगे. यस मैम. बाइंडिंग ऑफ प्राइमर. बाइंडिंग ऑफ प्राइमर. अभी प्राइमर कहाँ से बाइंड कर गया? अभी तो दोनों स्ट्रैंड्स अलग हो गए. दोनों स्ट्रैंड्स अलग हो गए तो सेकंड केस में हमारा सबसे पहले ओरी साइड रिकॉग्नाइज हो गई, फिर हमारा हेलिकेस बाइंड कर गया. अब उस दोनों स्ट्रैंड्स जो अलग हुए उनमें क्या चीज है? मैम हेलिकेस. ये लेट आए बेटा, आप बताओ. दोनों स्ट्रैंड सेपरेट हो जाएंगे तो उनमें क्या है अभी? टेंशन. टेंशन. टेंशन को रिलीफ रिलीज कौन करेगा? टोपोआइसोमेरेज. एंड फिर हम सिंगल स्ट्रैंड्स को स्टेबल कर देंगे विद द हेल्प ऑफ व्हिच एंजाइम? सिंगल स्ट्रैंड स्टेबलाइजिंग. यस, सिंगल स्ट्रैंड स्टेबलाइजिंग एंजाइम. जस्ट कीप कोरिलेटिंग एंजाइम्स. अब दो तरह के डीएनए होते हैं, जल्दी से बताइए ओपनिंग के बाद कैसा दिखता है, किसमें क्या बनता है? रेप्लिकेशन फोर्क एंड बबल किसमें आएंगे? हम सर्कुलर मॉलिक्यूल ऑफ डीएनए रेप्लिकेशन बबल और लीनियर में फोर्क, रेप्लिकेशन फोर्क. आई थिंक यू विल बी एबल टू ड्रॉ दिस आल्सो. नथिंग मच कॉम्प्लिकेटेड इन दिस. सो फर्स्ट टू स्टेप्स आर डन चिल्ड्रन ऑफ रेप्लिकेशन. यस मैम. नाउ विल मूव ऑन टू द थर्ड स्टेप ऑफ डीएनए रेप्लिकेशन. अगर आप सीक्वेंस में चलोगे कुछ भी मुश्किल नहीं होगा. स्पेशली एंजाइम्स पे फोकस करना बेटा. और एग्जाम में अगर कभी क्वेश्चन आए तो एंजाइम्स को या तो बोल्ड लेटर्स में लिखना, ओके, या फिर उसे अंडरलाइन करना. नेक्स्ट, बाइंडिंग ऑफ द प्राइमर. अभी अलग अलग हो गए, अब प्राइमर बाइंड करेगा सारांश. ओके, बाइंडिंग ऑफ द प्राइमर कैसे? विच एंजाइम इज गोइंग टू हेल्प? डीएनए डायरेक्टेड आरएनए पॉलीमरेज. अब पहले, उससे पहले कि हम प्राइमर बाइंड करें, हम समझ ले प्राइमर है क्या. ये है बेटा प्राइमर. इट्स अ स्मॉल सीक्वेंस ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स, 4 to 6, 6 to 8, मतलब बहुत ज्यादा नहीं होते हैं, 3 to 9, 3 to 8, इतने ही न्यूक्लियोटाइड्स का सीक्वेंस होता है आरएनए. स्मॉल सीक्वेंस ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स. इसका भी थर्ड प्राइम है, फाइव प्राइम है. थर्ड प्राइम में आपको पता है फंक्शनल ग्रुप होगा, एंड फाइव प्राइम में क्या होगा? इसका फॉस्फेट ग्रुप होगा. हमेशा याद रखिए, इफ अ न्यू न्यूक्लियोटाइड हैज टू बाइंड, द न्यू बॉन्ड्स विल ऑलवेज बी फॉर्मड एट व्हिच ग्रुप? द फंक्शनल ग्रुप. यस, तो फंक्शनल ग्रुप हमारा कौन से वाले पे है? 3 prime 5 prime. अब इसको समझना थोड़ा सा. अगर ये प्रोसेस समझ में आ गया तो अगला स्टेप खत्म आ गया. एंटायर प्रोसेस. ये आपका प्राइमर हो गया बेटा, इसका भी अपना 3 prime 5 prime है. ठीक, ये प्राइमर को मैंने अब शेड कर दिया यहाँ पे. कैन यू सी द शेडेड पार्ट? यस मैम. दिस इज योर प्राइमर एंड ये है आपका न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस, पुराना जो भी न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस है, जो भी आपका यहाँ पे है. अब ये जब इसे बाइंड करेगा तो फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड्स बनेंगे. ठीक है, कौन से बॉन्ड्स बनेंगे? फॉस्फोडाइएस्टर. देखो फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड कैसे बनेगा. ये इसका तो ये कौन सा साइड है, फॉस्फेट साइड है या ओएच साइड है प्राइमर का? फॉस्फेट. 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 एंड ओल्ड वाला जो न्यूक्लियोटाइड है इसका ये कौन सा साइड है? हाइड्रोक्साइड. फंक्शनल ग्रुप. यस, द फंक्शनल ग्रुप साइड. सो फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड इज फॉर्मड बिटवीन द फॉस्फेट ऑफ द न्यू न्यूक्लियोटाइड एंड द ओएच ऑफ द ओल्ड न्यूक्लियोटाइड. ठीक है बच्चे, समझ में आ गई ये बात? यस मैम. न्यू न्यूक्लियोटाइड का मतलब मेरा यहाँ पे प्राइमर हो गया, या आप कोई भी न्यू न्यूक्लियोटाइड ले लो, कोई मतलब समझ लो कि जैसे आपके एक एक करके न्यूक्लियोटाइड्स अब ऐड होंगे बेटा, तो जो न्यू न्यूक्लियोटाइड ऐड होगा तो फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड्स बनते चले जाएंगे. फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड्स किसके भी